अहमदाबादी बदले लोगो बता फ्लावर शो जुआज अहमदाबादी सब लोगों को मैं बोलता हूँ आप सब लोग ये फ्लावर शो देखने के लिए आ जाना और सिर्फ अहमदाबादी लोग ही नहीं पूरा भारत वर्ष को मैं बोलता हूँ ये जो फ्लावर शो है वो कहीं नहीं है तो आप सब लोग ये फ्लावर शो देखने के लिए आना सिर्फ एक बात बता देता हूँ किसी को टैक्सी का भाड़ा नहीं मिलेगा अपना टैक्सी का भाड़ा खरद के आना क्योंकि मुझे पता नहीं आपके जीता जी आपको टैक्सी का भाड़ा देगा कि नहीं हालांकि लाल तो नहीं देगा आप देख सकते हो फ्रेंड हमारे फ्लावर शो के बहुत ही खास है बहुत ही फेमस है जिसकी जानकारी पूरे इंडिया में सभी को है और आप सभी आना चाहिए और बाहर से मेहमान भी आए देखने के लिए yeah. वेलकम गाइस कैसे हो आप लोग आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों फिर से एक बार अहमदाबाद के लेटेस्ट वीडियो को लेकर के मैं आपके सामने हाजिर हुआ दोस्तों मेरा नाम है राजेश गुप्ता और तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ बने रहिए चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं वैसे तो पूरे गुजरात की पहचान है अहमदाबाद और अहमदाबाद अपनी खूबसूरती पर्यटन स्थल और यहाँ पे होने वाले भव्य त्यौहारों के लिए खूब ज़्यादा ही खास है दोस्तों और पूरे भारत में जाना माना गया है आज हमने अपने वीडियो में मुलाकात ली अहमदाबाद में हो रहे इंटरनेशनल फ्लावर शो ये अपने आप में बहुत ही ख़ास है दोस्तों यहाँ पर पूरे भारत से तो मेहमान आते ही देखने के लिए पर विदेश से भी यहाँ पर कई सारे मेहमान आए हैं घूम रहे हैं यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों अगर आपके सामने एक ऐसी दुनिया आ जाए जो दुनिया पूरी की पूरी फूलों से बनी हुई है पूरी दुनिया महक रही है रंग बिरंगे फूलों से यहाँ पर सारे स्टैचू सब कुछ फूलों से बना हुआ है दोस्तों तो कितना मज़ा आ जाएगा देखने के लिए इनसे मिलिए यह है नंदी महाराज कितना अच्छा फूलों से इनका श्रृंगार किया हुआ है पूरा पूरा फूलों से बनाया हुआ है दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है ये चक्र सच में ये दुनिया तो पूरी की पूरी फूलों से बनी हुई है यहाँ की हर एक चीज़ भी फूलों से बनी हुई है अगर आप यहाँ पर देखते हैं कि थक जाते हैं तो खाना खाने के लिए आपको यहाँ पर फूड स्टॉल भी मिल जाएगा आप चिंता मत करिए आपके लिए वो भी व्यवस्था की हुई है भारत का पक्षी मोर अपनी खूबसूरती के लिए जाना गया है और यहाँ पे मोर की कितनी खूबसूरत आकृति को बनाकर सामने प्रस्तुत किया हुआ है दोस्तों बच्चों को अपनी ओर आकर्षित करने वाले कार्टून के कैरेक्टर के भी यहाँ पे खूबसूरत प्रतिमा बना के स्थापित की दोस्तों कितना अच्छा नज़ारा है यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी की पूरी दुनिया फूलों से बनी हुई है इतने सारे अच्छे अच्छे फूल है कि यहाँ पर आपका मन कैसे जाने को तो बिल्कुल भी नहीं होगा अहमदाबाद में हर साल एक तारीख से तो फ्लावर शो का शुरुआत तो होती ही होती है इस बार तीन तारीख से हुई दोस्तों थोड़ा थो दो दिन लेट हुआ है और इस बार भूपेंद्र भाई पटेल यानी अहमदाबाद के सीएम के हाथों से इनका उद्घाटन हुआ है अहमदाबाद में चल रहे फ्लावर शो के टिकट के बारे में बात करते हैं पर पर्सन का चार्ज है सत्ते रुपये एक व्यक्ति का बारह साल की उम्र के कम बच्चों के लिए तो यहाँ पर शो पूरा का पूरा फ्री है लेकिन जो बारह से ऊपर है ना उनके लिए तो भाई रेट देना ही पड़ेगा उनको कम से कम सत्ते रुपये एक व्यक्ति का लेकिन उसका भी टाइम है दस से लेकर रात के दस बजे तक का टाइम है जिसमें से उनको सब बहुत सारी पब्लिक के बीच में वीडियो बनानी पड़ेगी अगर वो आते हैं कुछ भी फोटो शूट करते हैं तो उनके लिए ये टाइम है लेकिन एक टाइम और भी फिक्स किया हुआ है जिसका नाम है प्राइम टाइम अगर आप प्राइम टाइम में यहाँ पर आ रहे हो या शूटिंग कर रहे हो या फोटो खिंचा रहे हो तो आपको कोई भी डिस्टर्ब नहीं होगा क्योंकि तो तो प्राइम टाइम का जो टिकट का भाव है वो है पाँच रुपया और इस रेट में तो बहुत ही कम लोग आने वाले हैं आपको कोई डिस्टर्ब भी नहीं होगा आप फोटो शूटिंग के लिए तो जगह बिल्कुल बहुत ही अच्छी है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए दोस्तों भारत के कई सारे सेलिब्रिटी यूट्यूबर्स और ब्लॉग बनाने वाले तो यहाँ पर मुलाकात ले चुके हैं दोस्तों आप कब आइएगा यहाँ पर मुलाकात लेने के लिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा अगर आपने सीरियल ये देखी होगी टी वी तो उसके एक खास मेहमान हैं सुंदर जो कि अहमदाबाद के रहने वाले हैं और यहाँ पर हर बार वो आते हैं उन्होंने फर्स्ट मुलाकात ली है यहाँ पर और हमने भी उनके साथ में वीडियो बनाई है दोस्तों आप वो भी देख सकते हैं काफ़ी उनका अच्छा रिस्पांस मिला है काफ़ी अच्छे व्यक्ति है अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन यानी कि एएमसी के द्वारा ये शो पूरा का पूरा आयोजित किया गया है और करीब पंद्रह करोड़ की लागत के साथ पूरा पूरा का तैयार हुआ है कई सारे फूल वूल सब बनाए गए हैं और फूल जितने भी सब असली फूल है अगर आपको वीडियो वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो वीडियो को लाइक शो तैयार कड़ी में श्रेणीबद्ध श्रेणी फ्लावर शो उ ગયા વખતમાં આપણે ફ્લાવર શો જોયો હોય તો એમાં વિશ્વની સૌથી લાંબી ફ્લાવર વોલ ક્રિએટ કરવામાં આવી હતી તો આ વખતે એનાથી આગળ વધીને વિશ્વનો સૌથી મોટો બુકે તૈયાર કરવામાં આવ્યો છે

આર્થિક વિકાસના સમા છે એ સરસ મજાની વસ્તુને તમે જુઓ કે બહુ જ એગ્રેસિવ મૂડમાં બેમૂલ છે અને ગુજરાતનો જે આર્થિક વિકાસ છે એ સતત નિરંતર વધી રહ્યો છે એ વસ્તુને સરસ રીતે ત્યાં સેન્ટરમાં પ્રસ્તુત કરવામાં આવી છે અને એનાથી આગળ જુઓ તો એક સરસ મજાની આખી એક ગ્રાન્ડ કેનિયન વોલ તૈયાર કરવામાં આવી છે અને એની અંદર એક એશિયાટિક લાયનનું શિલ્પ છે અને એ જે એશિયાટિક લાયનનું શિલ્પ છે તમને પણ ખબર હશે કે આપણા માત્ર અમદાવાદનું નહીં ગુજરાતનું નહીં સમગ્ર ભારત વર્ષ નહીં આખા વિશ્વનું ગૌરવ છે કે માત્ર ને માત્ર છસો ને ચુમ્મોતેર ગજના કરતા સિંહો એ આપણા બૃહદ ગીરની અંદર છે અને એ બહુ જ મોટી ગૌરવની વાત છે કે એશિયાટિક લાયન આપણા માટે છે અને એ એશિયાટિક લાયનના શિલ્પો એશિયાટિક લાયનનું જે શિલ્પ છે તે વિશાળ તૈયાર કરવામાં આવ્યું છે એની અંદર સરસ મજાની ફૂલોની સજાવટ કરી અને એને પ્રસ્તુત કરવામાં આવ્યું છે એમ અને એની સામે આપણે જોવું હશે કે આપણું રાષ્ટ્રીય પક્ષી મોર એને પણ ખૂબ સુંદર રીતે તૈયાર કરવામાં આવે છે એના જે પીછાઓ છે એની અંદર ફ્લાવરિંગ કરવામાં આવ્યું છે અને આગળ જેમ આપણે વધીએ તો તમે જુઓ કે સરસ મજાનું બટરફ્લાય છે રંગોની વાત છે ઉડવાની વાત છે સફરની વાત છે એ સરસ રીતે તૈયાર કરવામાં આવ્યું છે અને આગળ આવે તો એક સરસ મજાનો એક ફ્લાવર ફોલ છે કે જીવનની અંદર વહેવું જોઈએ સરસ રીતે વહેવું જોઈએ વહેતા રહેવું જોઈએ શક્તિ સાથે વહેતા રહેવું જોઈએ ધોધની જેમ વહેતા રહેવું જોઈએ તમે તમારા જે પણ ક્ષેત્રમાં છો તેમાં સરસ રીતે પથ્થરને પણ ગણકાર્યા વગર સરસ રીતે વહેતા જવું જોઈએ એવો સરસ મજાનો એક રંગીન ફ્લાવર ફોલ એ તમે જોતા હશો કે સરસ મજાનો એક રીધમમાં આગળ વધી રહ્યો છે અને એની વચ્ચે એક સુંદર મજાની એક મરમેટને પણ